तो ये गाड़ी का जो लोअर आर्म है उसमें बहुत ज़्यादा प्ले है। तो ये गाड़ी है शेवरलेट की ऑप्ट्रा। इसका हम सस्पेंशन चेक करने वाले हैं। आगे का तो लोअर आर्म डैमेज है ही, लेकिन पीछे जो बैलेंस रॉड रहता है उसमें लिंक रॉड लगे रहते हैं, उसमें भी ज़्यादा प्ले आ गया है। इस सस्पेंशन में छोटे छोटे पार्ट रहते हैं, वो सर्विस में ज़रूर चेक करवाने चाहिए।